अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नई वीडियो के साथ। तो माशाल्लाह आप देख सकते हैं हमारी जो बतखें हैं वो पानी के अंदर जो है ना वो नहा रही हैं। तो ये हौज़ी हमने इनके लिए बनाई हुई थी। तो माशाल्लाह ये इसमें पानी भी एक तो ठंडा रहता है क्योंकि नीचे इसका जो है ना साफ़ सुथरा माहौल है, और ताज़ा पानी डाल देते हैं इसके अंदर। ये पाइप लगा दिया मोटर का, तो मोटर चला देंगे, पानी फ्रेश और ताज़ा हो जाएगा। सारा दिन जितनी भी गर्मी रहेगी हमारा पानी ठंडा रहता है। बतखें आराम सुकून से इसके अंदर नहाती रहती हैं और खेलती रहती हैं। तो इसी तरह मेरे दोस्तों आगे चल के मैं आपको अपनी मुर्गियां भी दिखाता हूं। तो ये मौसम आजकल बहुत ज़बरदस्त मौसम है, गर्मी भी है और ठंडी भी है। क्योंकि इस मौसम में अगर हमें मुर्गियों की पट्टियां मिल जाएं, अगर तकरीबन 4-5 माह की, तो वो आपको हरगिज़ मिल जाएंगी। जो पोल्ट्री फार्म है ना गोल्डन मिस्री के, तो इन फार्म से आपको गोल्डन मिस्री की पट्टियाँ आपको मिल सकती हैं, जिनकी ये 4 माह 5 माह इस तरीके से होगी। तो हाफ़ के जी के थोड़ा ऊपर भी होंगी पट्टियाँ। तो वो अगर आप लोग लेकर अपने घर में छोटी सी फार्मिंग स्टार्ट करते हैं, जैसा कि आपके सामने हमारे पास भी ऐसे ही है। लेकिन ये मुर्गियां, ये पट्टियां जो है ना इंशाल्लाह 2 माह के बाद अंडा देना स्टार्ट कर देंगी, क्योंकि ये तो काफ़ी एज की हैं माशाल्लाह। तो इंशाल्लाह ये सितंबर अक्टूबर में ये अपने अंडा स्टार्ट कर देंगी इंशाल्लाह, क्योंकि अक्टूबर में अंडे की एवरेज भी ज़्यादा होगी और इनका रेट भी ज़्यादा होगा अंडे का, क्योंकि सर्दी में जो है अंडे का रेट हाई हो जाता है। आजकल जो गर्मी है इसमें तो अंडे का रेट खैर इतना नहीं है, बल्कि ये मुर्गियाँ भी हमारे पास मौजूद हैं, ये भी अंडे दे रही हैं। और जो पट्टियाँ हमारे पास मौजूद हैं ये भी इंशाल्लाह सर्दी में अंडे देना स्टार्ट कर देंगी। तो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सर्दियों का जो सीज़न लगेगा अल्हम्दुलिल्लाह पहले पिछले साल से बेहतर लगेगा, क्योंकि पिछले साल मेरे पास मुर्गियां थी लेकिन बीमारी की वजह से वो ख़त्म हो गई थी। तो दूसरी मुर्गियां मैंने फिर ख़रीदी नहीं है, तो इन्हीं के ऊपर ही काम चलाया था पूरा साल जो है ना। तो अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास अच्छा सेट बना हुआ है। तो इसी तरीके से आप भी अपने घरों में छोटा सेटअप बनाकर मुर्गियाँ घर में रख सकते हैं। वीडियो को यहीं पर ही एंड करते हैं, इंशाल्लाह फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।